गाइस अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। गाइस मैं जा रही हूँ अपने नानू के घर ब्रेकफास्ट करने, क्योंकि मैं मम्मा का ब्रेकफास्ट कर करके बोर ही हो चुकी हूँ। बस मम्मा भी बहुत अच्छा बनाती है, बट आज मेरा दिल कर रहा था कि मैं नानू के घर का खाऊं, तो आ चुकी हूँ मैं नानू के घर। देखो, तो अभी मैं जा रही हूँ किचन की तरफ। वाओ गाइस, ये नानू ने पहले से ही पूरा ब्रेकफास्ट रेडी रखा है। मेरे लिए एग रखी है, ब्रेड रखी है, फुल ये रेडी हो चुका है। गाइस जब तक मैं ये कर रही हूँ तो गाइस आप लोग भी कर लें ब्रेकफास्ट। तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और दुआओं में याद रखिएगा।